हेलो फ्रेंड, कुक विथ रानू में आप लोग का स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही टेस्टी और मजेदार रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि आप लोग अपने घर में जब ट्राई करेंगे तो वो बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनेगा। तो आप अपने रिएक्शंस को मेरे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। आपके रिएक्शंस मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि मैं इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपीज आप लोगों के लिए बनाऊं। तो आप जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो मैं कैसे जान पाऊंगी कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है और मेरी रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube चैनल को और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए सबसे पहले मेरे वीडियो को देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।